लहरों को भी आप देख सकते हैं कि एलिफेंटा की ओर हम लोग रवाना हो चुके हैं और कैसे समुद्र की लहरें मारती हुई हमारी नौका हमारा सफर धीरे धीरे ये विराट भारतीय नौसेना का गौरव जिसको कहा जाता है, आप इसको देख सकते हैं किस तरह से मुस्तैदी के साथ यहाँ पे अपनी ड्यूटी तैनात है। इसके अलावा आप और भी देख सकते हैं वो बैठने की जगह और यहाँ पे एक करंजा भी है, वो करंजा है, ये एलिफेंटा की ओर जा रहे हैं। हाँ मैं आऊँ। एलिफेंटा को लेकर रोमांच अपने चरम पर है और देख सकते हैं कि आज संडे का दिन होने के कारण काफ़ी संख्या में मुंबईकर्स अपने साथ हैं। इसमें वैसे लोग भी हैं जो बाहर से घूमने आते हैं और अस्थायी निवासी भी जो वीकेंड पे अपने बच्चों के साथ एक टूर स्पॉट का चयन हर बार वो करते हैं और उसमें कभी न कभी एलिफेंटा भी शामिल है। तो आज ऐसे ही एक ग्रुप के साथ